it was a turning point in their relationship. What was the turn? यह उनकी दोस्ती में एक मोड़ था. यह मोड़ क्या था? In the village, grandmother always took Arthur to his temple school in her guidance and helped him in his studies also. गांव में दादी हमेशा अपनी देखरेख में लेखक को मंदिर वाले स्कूल में ले जाती थी और उसकी पढ़ाई में भी मदद करती थी. But in the city, परंतु शहर में, she could neither accompany him to school nor help him in his studies. परंतु शहर में ना तो वह उसके साथ स्कूल जाती थी और ना ही पढ़ाई में उसकी कोई मदद करती थी. Next question is, what were the happiest moments of the day for grandma? दिन में दादी के लिए सबसे खुशी के पल कौन से थे? Her happiest moments of the day were when she used to feed the sparrows in the courtyard of her city house. दिन में उसकी सबसे ज्यादा खुशी के पल तब थे जब वह शहर के घर के आंगन में चिड़ियों को खाना खिलाती थी. What was the last sign of physical contact between writer and grandmother? What did the writer think that it was the last sign of physical contact between them? लेखक और उसकी दादी के बीच फिजिकल कांटेक्ट के आखिरी चिन्ह क्या थे? लेखक ने क्यों सोचा था कि यह उनके बीच आखिरी शारीरिक कांटेक्ट के निशान थे? When the author was going abroad for studies, grandma kissed his forehead with love. जब लेखक विदेश में पढ़ने जा रहा था, दादी ने प्यार से उसके माथे को चूमा. It was the last sign of physical contact between them. यह उनके बीच शारीरिक संबंध का, शारीरिक कांटेक्ट का आखिरी निशान था. The writer thought that it was the last chance as he was going for 5 years. लेखक ने सोचा कि यह आखिरी मौका था क्योंकि वह 5 सालों के लिए जा रहा था. He could not think that when he comes back, his grandmother will be alive. वह यह नहीं सोच सका कि जब वह 5 सालों बाद वापस आएगा तब उसकी दादी जीवित होगी. How did grandma welcome the author's return? दादी ने लेखक के वापस आने का स्वागत कैसे किया? Grandmother herself went to the station to receive him. दादी उसे स्टेशन से लेने स्वयं गई थी. She took him in her arms when he reached there. जब वह वहां पहुंचा तो उसने उसे अपने गले लगा लिया. In the evening, शाम को, she assembled all the neighborhood women, leaving her prayers to celebrate his arrival with an old drum. उसने अपनी प्रार्थना को छोड़ते हुए एक पुरानी ढोलक के साथ उसका स्वागत करने के लिए पड़ोस की सभी महिलाओं को इकट्ठा किया. She kept singing and thumping the drum for several hours before falling seriously ill. उसने बीमार पड़ने तक ढोलक को बजाना और गाना गाना जारी रखा था. The author's grandmother was a very religious woman. लेखक की दादी एक बहुत ही धार्मिक महिला थी. What instances of this noble value do you find in the story? इस नैतिक मूल्य के इस कहानी में तुम कौन कौन से उदाहरण पाते हो? The author's grandmother was a very pious lady. लेखक की दादी एक बहुत ही धार्मिक महिला थी. Her lips constantly moved in an inaudible prayer. उसके होंठ बिना किसी आवाज के भगवान की प्रार्थना के लिए हमेशा हिलते रहते थे. Even while bathing and dressing up Khushwant Singh for school, she recited prayers in the hope that he would also get to learn them. यहाँ तक कि जब वह खुशवंत सिंह को स्कूल जाने के लिए नहला और ड्रेस पहना रही होती थी तब भी इस उम्मीद में वह प्रार्थना करती थी कि लेखक भी प्रार्थना को सीख ले. She accompanied her grandson to school, for it was attached to the temple where she would read scriptures every day while he received his daily lessons. वह अपने पोते के साथ स्कूल जाती थी क्योंकि यह स्कूल उस मंदिर के साथ जुड़ा हुआ था जहां पर वह पवित्र ग्रंथ पढ़ती थी जबकि लेखक स्कूल में अपनी दैनिक शिक्षा प्राप्त करता था. She died with a prayer on her lips and a rosary in her hand. वह अपने हाथों में माला लिए हुए और प्रार्थना के साथ मरी. All these instances show that she was a very religious woman. ये सभी उदाहरण दिखाते हैं कि वह एक बहुत ही धार्मिक महिला थी. Now we are going to take the character sketch of grandmother. What image or character of the grandmother emerges from the portrait of a lady?
द पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी लेसन के अनुसार दादी के चरित्र चित्रण के लिए क्या चित्र उभर कर आता है? द ऑथर्स ग्रैंड मदर वॉज अ पिक्चर ऑफ ब्यूटी, लेखक की दादी एक सुंदरता की तस्वीर थी। दो सी वॉज ओल्ड रिंकल्ड स्लाइटली बेंट शॉर्ट एंड फैट, येट हर व्हाइट हेयर्स एंड स्नोई क्लोथ्स पॉइंटेड हर अ पीसफुल एंड कॉन्टेंटेड लेडी। यद्यपि वह एक मोटी और नाटी थोड़ी झुकी हुई शरीर पर झुरिया लिए हुए एक बूढ़ी महिला थी, उसके सफेद बाल और सफेद कपड़े उसकी ओर इशारा कर बताते थे कि वह एक शांत और संतुष्ट महिला थी। नो डाउट सी वॉज अ सिंपल अनएजुकेटेड एंड रस्टिक लेडी, इसमें कोई संदेह नहीं कि वह एक साधारण अनपढ़ और ग्रामीण महिला थी। बट सी हैड अ करिश्मेटिक कैरेक्टर, फिर भी उसका चरित्र करिश्माई था। सी वॉज अ हाईली रिस्पॉन्सिबल हेल्पफुल अफेक्शनेट एंड केयरिंग वीमेन, वह बहुत ही जिम्मेदार सहायक प्यारी और देखभाल करने वाली महिला थी। हु नेवर शोड लेजीनेस इन प्रिपेयरिंग फूड एंड सेइंग प्रेयर्स गिविंग बाथ एंड सेंडिंग हर ग्रैंडसन टू हिज टेम्पल स्कूल, जिसने कभी भी अपने पोते को स्कूल भेजने, उसे स्नान करवाने, अपनी प्रार्थना कहने और खाना बनाने में आलस्य नहीं दिखाया। शी वॉज काइंड एंड जनरस एज शी यूज्ड टू फीड फेरोज एंड डॉग्स, वह दयालु और उदार महिला थी क्योंकि वह चिड़ियों और कुत्तों को खाना खिलाती थी। शी वॉज जेंटल बट कंजर्वेटिव लेडी हु फेल्ट दैट म्यूजिक वॉज नॉट मीन्ट फॉर नाइस पीपल, वह बहुत ही भद्र थी परंतु साथ ही अपरिवर्तनवादी महिला थी जो ये महसूस करती थी कि संगीत अच्छे लोगों के लिए नहीं था। सी वॉज रिजर्व एंड नॉन इंटरफेयरिंग, वह संकोची और किसी के मामले में कोई दखल न देने वाली महिला थी। सी वॉज ए वेरी प्रैक्टिकल सेंटिमेंटल लेडी विद अ स्ट्रॉन्ग विल पावर एंड पेशेंस, व्हेन शी न्यू दैट हर एंड वॉज नियर शी एक्सेप्टेड इट ग्लैडली एंड ईज्ड हर पैसेज टू द अदर वर्ल्ड बाय प्रेइंग कंटिन्यूली ऑन डेथ बेड, वह बहुत व्यवहारिक और भावुक महिला थी, साथ ही बहुत मजबूत इच्छा शक्ति और धैर्य वाली महिला थी। जब उसे पता लगा कि उसका अंत बहुत नजदीक था, उसने इसे खुशी खुशी स्वीकार किया और अपनी मृत्यु शैया पर लगातार प्रार्थना करते हुए दूसरी दुनिया में जाने वाले रास्ते को आरामदायक बनाया। इवन स्पैरोज एक्सप्रेस देयर सोरो ऑन द होली सोल्स डेथ कीपिंग देमसेल्व्स क्वाइट एंड नॉट पेइंग एनी नोटिस टू द ब्रेड क्रम्ब्स एंड फ्लू नॉइसलेसली, यहाँ तक कि चिड़ियों ने भी उस पवित्र आत्मा की मौत पर अपने दुख को प्रकट करने के लिए अपने खाने के लिए दिए गए ब्रेड के टुकड़ों पर ध्यान न देते हुए शांत रही और फिर चुपचाप उड़ गई। ये इस लेसन का दूसरा पार्ट है। इसका पहला पार्ट आप वीडियो के ऊपर दिए गए आई बटन को दबाकर देख सकते हैं। इट्स लास्ट क्वेश्चन इज मेंशन द वे इन विच स्पैरो एक्सप्रेस्ड देयर सोरो व्हेन द ऑथर्स ग्रैंड मदर डाइड और What was the sparrow's reaction on grandmother's death? What was this indicative of? जब दादी की मृत्यु हुई तब चिड़ियों ने अपने दुख को किस तरीके से दिखाया था? या दादी की मृत्यु पर चिड़ियों की प्रतिक्रिया क्या थी? यह इंडिकेशन क्या था? Hundreds of sparrows paid a silent tribute to the grandmother on her death. दादी की मृत्यु पर हजारों चिड़ियों ने एक शांत श्रद्धांजलि दी। They collected and sat quietly around her dead body. वे उनके मृत शरीर के चारों ओर एकत्र होकर चुपचाप बैठ गई थी। They did not cheer up as usual. वे अन्य सामान्य दिनों की भांति चहचहाई नहीं थी। They also did not accept the bread crumbs thrown to them by the author's mother. उसने लेखक की माँ की ओर से खाने के लिए दिए गए ब्रेड के टुकड़े को स्वीकार नहीं किया। When the grandmother's body was carried off, they flew away quietly. जब दादी के मृत शरीर को ले जाया गया, वे चुपचाप उड़ गई। Their reaction showed that a deep bond of affection had developed between them and the grandmother. उनकी प्रतिक्रिया उनके और दादी के बीच विकसित एक गहरे प्यार के संबंध को दिखाती है।